Welcome back, students. Today, in the first lesson of mathematical physics, students, the language of physics is mathematics. That is, in physics, we try to express the laws of physics in mathematical terms. Whether things are directly proportional or inversely proportional, what kind of a relation is there between different physical quantities, like force is mass into acceleration, kinetic energy is half of mv square. So it is a mathematical form to express a physical quantity like force or kinetic energy or many other physical quantities that you have already learnt in physics and you will learn more in physics. But one thing is clear, that physics people try to represent the laws of physics with the help of mathematics. Therefore, a typical mathematics blackboard looks like this. There are a number of equations, there is trigonometry, there is integration, there is differentiation, there is partial differentiation, partial logarithms, equations and graphs and waves and Pythagoras theorem and exponents. So many things are there. अब जो चीज सीखनी है हमको उसकी पहले भाषा आनी चाहिए. फिजिक्स सीखना है तो फिजिक्स की भाषा आनी चाहिए. एंड द लैंग्वेज ऑफ फिजिक्स इज मैथमेटिक्स. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड द मैथमेटिक्स दैट इज रिक्वायर्ड फॉर डूइंग फिजिक्स, फॉर अंडरस्टैंडिंग फिजिक्स, फॉर helping us to solve numericals and to make us good at physics. जैसे कोई building बनाते हैं ना, beautiful सा आप एक महल देखते हैं, आप घर देखते हैं, ताजमहल देखते हैं, तो उसमें आपको बच्चों एक चीज नहीं दिखाई देती है, और वो क्या होती है, उस building की foundation, उसकी नींव, उसके बेस, उसका पिलर्स, वो जमीन के नीचे होता है. लेकिन अगर वो कमजोर है तो बिल्डिंग कभी भी गिर सकती है. अगर किसी की फाउंडेशन स्ट्रांग है तो वो बिल्डिंग सदियों तक रहेगी. तो फिजिक्स की फाउंडेशन जो है वो है मैथमेटिक्स. सो वी शुड फर्स्ट put all our energies in building our mathematical concepts. This is all the more important for those students who are taking medical subjects without mathematics. Math students ko jo tools hain physics ke ya mathematics ke, unko seekhne ka mauka milta rahega throughout 11th and throughout 12th. Lekin jo डॉक्टर्स बनना चाहते हैं स्टूडेंट्स, उनको भी तो फिजिक्स का एग्जाम तो देना है. और फिजिक्स में जो मैथ चाहिए वो, एज अ टीचर आई कैन नॉट से कि आपको मैथ के टीचर पढ़ाएंगे. आई एम टेकिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एवरी स्टूडेंट हियर दैट आई विल बिल्ड योर स्ट्रांग बेस एंड कॉन्सेप्ट्स इन फिजिक्स. वेदर यू आर अ एस्पायरिंग इंजीनियर और एन एस्पायरिंग डॉक्टर. So we have understood why studying mathematical physics is important. This is Minish Gulati from Happy Model Higher Secondary School at Udhampur. We are one of the most technologically advanced schools with smart classes and smart resources, so that students are able to understand the teachers and what they teach in a very clear manner. I bring to you the first lesson of mathematical physics. This kind of a image that people have of physics with graphs and with equations, which is quite daunting, and this is scary,
will not remain scary after we have spent some time learning mathematical physics. What all do we need to study in mathematical physics? As I told you, the language of physics is mathematics, and we need to have a knowledge of these 10 tools. Thus, mathematical tools humko aane chahiye. और ये 10 टूल्स क्या हैं? ये टूल्स हैं बाइनोमियल थ्योरम, जो आज हम पढ़ेंगे. साथ में मैंने ब्रैकेट में लिखा है 11. दैट मींस मैथ के स्टूडेंट, बाइनोमियल थ्योरम का एक चैप्टर है उनका क्लास 11th में, तो वो भी मे बी 5-6 महीने के बाद आएगा इसका नंबर. तो बाइनोमियल थ्योरम आपको वहां पे भी सीखना है, लेकिन मैं जो यहां बाइनोमियल थ्योरम आपको सिखाऊंगा, मैं एक उस बाइनोमियल थ्योरम का वो वाला पार्ट सिखाऊंगा आपको, मेन पार्ट सिखाऊंगा जिसको हमको फिजिक्स में जरूरत है. आई एम नॉट गोइंग टू टीच यू द इंटायर बाइनोमियल थ्योरम, वो मैथ वाले रिस्पॉन्सिबल हैं उसके लिए, बट आई एम डेफिनेटली गोइंग टू टीच यू दी दोज टूल्स ऑफ मैथमेटिक्स विच आर यूजफुल फॉर फिजिक्स. वी गोइंग टू लर्न द सेकेंड टूल इज ट्रिग्नोमेट्री. 10th क्लास में भी पढ़ा है एंड 11th में फिर से मैथ्स में होता है. और ट्रिग्नोमेट्री इज कॉल्ड एज द क्वीन ऑफ मैथमेटिक्स. फिजिक्स में यूज होती है और कई जगहों पे यूज होती है. सो ट्रिग्नोमेट्री को हम एक बार फिर से रिवाइज करेंगे और देखेंगे कि फिजिक्स में कैसे यूज करना है ट्रिग्नोमेट्री को, वेक्टर्स में फॉर एग्जाम्पल. द थर्ड टूल दैट इज देयर फॉर अस टू अंडरस्टैंड इज कॉल्ड एज इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस. इनको तो बेसिकली बच्चों को मौका मिलेगा 12th क्लास में यूज करने का, लेकिन इसकी जरूरत तो हमको पड़ने वाली है कुछ ही दिनों में, इसलिए मुझे आपको ये पहले सिखाना ही पड़ेगा. फिर हम जो फोर्थ चीज हमको सीखनी है, व्हाट इज कॉल्ड एज लिमिट्स ऑफ अ फंक्शन और द लिमिटिंग वैल्यू ऑफ अ फंक्शन. ये भी 11th में पढ़ाया जाता है, हम इसको पहले पढ़ेंगे भी. ये हम सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, हमको मैथमेटिकल फिजिक्स में क्या क्या पढ़ना है. फिर हमको पढ़ना है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस. कुछ 10th में पढ़ा है, कुछ 11th में पढ़ेंगे. फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इनकी एप्लीकेशंस को देखेंगे. ज्योमेट्री आप 9th में 10th में पढ़ चुके हो, उसको हम फिजिक्स में कैसे यूज करते हैं उसको थोड़ा रिवाइज करेंगे. हमारा 7th टूल जो है वो है ग्राफ्स का, हाउ टू प्लॉट ग्राफ्स एंड हाउ टू इंटरप्रेट ग्राफ्स. ये हमको ढंग से कभी भी पढ़ने का सिलेबस में मौका मिला ही नहीं है और ना ही कभी मिलेगा. सो ये यहां पे एक मौका है आपके पास ग्राफ्स में अच्छा बनने का, ग्राफ्स को ड्रॉ करने के साथ साथ उनको समझने का, उनका मतलब निकालने का, उनको इंटरप्रेट करने का. Then this is a most important tool that is called as calculus. This tool was discovered and developed by Leibniz and Newton way back 350 years ago. और ये calculus जो है इसके दो parts होते हैं. It is called differentiation and integration. डिफरेंसिएशन, आधी डिफरेंसिएशन 11th में आती है, आधी डिफरेंसिएशन 12th के मैथ में आती है, लेकिन हमको इस्तेमाल करनी पड़ती है फर्स्ट डे ऑफ फिजिक्स से, तो हमको उसको उसमें अच्छा बनना है. देन वी हैव अ टूल ऑफ इंटीग्रेशन, जहां पे हम जब हमको थोड़ी सी चीज की नॉलेज होती है और ज्यादा के बारे में जानना होता है, तो हमें एक इंटीग्रेशन का टूल यूज करना पड़ता है. अब डिफरेंसिएशन इंटीग्रेशन ये बिल्कुल न्यू टेक्निक्स हैं, बिल्कुल न्यू टूल्स हैं आपके लिए, और ये आज तक आपने कभी नहीं देखे हैं, तो ये इसी क्लास में हमको सीखने का मौका मिलेगा. और फिर लास्ट में हम पढ़ेंगे वेक्टर एलजेब्रा, बिकॉज फिजिक्स इज मेड अप ऑफ वेक्टर क्वांटिटीज, एंड वेक्टर क्वांटिटीज का जो एलजेब्रा है दैट इज क्वाइट डिफरेंट देन द स्केलर एलजेब्रा. So, वेक्टर एलजेब्रा भी हम सीखेंगे आपके साथ. तो दीज 10 टूल्स आर अवर फाउंडेशन ऑफ फिजिक्स, एंड इट विल टेक अस ऑलमोस्ट 20 डेज प्लस
20 दिन से ज़्यादा लगेंगे हमको ये आपको 10 टूल सिखाने के लिए। ऑलमोस्ट किसी में एक दिन लगेगा, किसी में 4-5 दिन भी लगेंगे। अब बाइनोमियल थ्योरम आज ख़त्म कर देंगे, लेकिन कैलकुलस में हमको 2-3 दिन लगने वाले हैं, डिफरेंशिएशन में 2-3 दिन लगने वाले हैं, इंटीग्रेशन में, वेक्टर अलजेब्रा अपने आप में इट्स गोइंग टू टेक 7-8 डेज। सो लेट्स मूव अहेड टू अवर नेक्स्ट टूल, द नेक्स्ट थिंग दैट वी आर गोइंग टू स्टडी टुडे, एंड दैट इज बाइनोमियल थ्योरम। एंड विद the help of binomial theorem our life will become easy, you will soon study and learn today. So let us start the first topic, binomial theorem. Binomial theorem karne se pehle let us understand a term which is called as factorial. Factorial isko hum represent karte hain ek exclamation mark se, जीरो फैक्टोरियल, इसको हम ऐसे राइट एंगल बनाकर भी उसमें जीरो लिख दें तो इसका मतलब भी होता है जीरो फैक्टोरियल। आई पर्सनली लाइक जीरो एंड एक्सक्लेमेशन मार्क, 1 फैक्टोरियल, 2 फैक्टोरियल, 3 फैक्टोरियल एंड सो ऑन। ये होता क्या है फैक्टोरियल? फैक्टोरियल बच्चों इज अ मेथड ऑफ रिप्रेजेंटिंग वेरी बिग नंबर्स। By definition, 0 factorial is 1. 1 factorial is also 1. What is 2 factorial? 2 factorial is a number which is formed 2 into 1, that is 2 only. What is 3 factorial? 3 factorial is 3 into 2 into 1, which is 6. 4 factorial will be 4 into 3 into 2 into 1, that's 24. तो pattern को देखो, 4 फैक्टोरियल को लिए क्या करते हैं, हम 4 लिखते हैं और फिर उसको मल्टीप्लाई करते हैं 4 से एक कम नंबर, 4 से एक कम 3, फिर 3 से एक कम 2 और 2 से एक कम 1, और हम रुक जाते हैं जब हमारा नंबर लास्ट में 1 आ जाता है। सो 4 फैक्टोरियल इज 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1, स्टॉप, एंड दैट इज 4 3 12 इंटू 2 इज 24। तो हम 24 को 4 फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं। अब सोचो व्हाट विल बी 5 फैक्टोरियल। 5 फैक्टोरियल कहां से स्टार्ट होगा? 5 × 4 × 3 × 2 × 1, स्टॉप, एंड 5 फैक्टोरियल को मल्टीप्लाई करोगे तो विल बी 120। 6 फैक्टोरियल क्या होगा बच्चों? 6 फैक्टोरियल विल बी 6 × 5 × 4 × 3 × 2 × 1। What is 5 × 4 × 3 × 2 × 1? That's 5 factorial. So I can say 6 factorial is equal to 6 × 5 factorial. 5 factorial तो 120 है, तो 120 को 6 से मल्टीप्लाई करो तो that will be 720, right? So 6 factorial is equal to 720. Now what is 7 factorial? 7 factorial will be 7 into 6 factorial, 8 factorial will be 8 into 7 factorial, 9 factorial will be 9 into 8 factorial, बार बार इतना लंबा 1 तक जाता है इसलिए मैंने लिख दिया 9 into 8 factorial, 10 factorial क्या होगा? Will be 10 into 9 factorial, and these numbers are 10 factorial for example is 36,28,800, तो एक बड़े से नंबर को हम 10 factorial लिख सकते हैं। ये फैक्टोरियल की जो रिप्रेजेंटेशन है इज गोइंग टू बी वेरी यूजफुल फॉर अ चैप्टर कॉल्ड परमुटेशन कॉम्बिनेशन इन मैथमेटिक्स। इट इज गोइंग टू बी यूजफुल फॉर अस आल्सो इन फिजिक्स इन द बाइनोमियल थ्योरम दैट वी आर गोइंग टू स्टडी। आगे जाके प्रोबेबिलिटी में भी काम आएगा और कई जगहों पे आपको ये फैक्टोरियल नोटेशन यूजफुल होगी। तो अगर आपको ये समझ आया है कि फैक्टोरियल क्या होता है तो अपने वीडियो को पॉज कीजिए और इस स्क्रीन को अपने पास अपनी कॉपी में हेडिंग बनाओ बाइनोमियल थ्योरम और पहला हेडिंग बनाओ फैक्टोरियल थ्योरम, एंड फैक्टोरियल को रिप्रेजेंट करने के लिए इस पेज को आप प्लीज नोट करें। ओके, नाउ लेट अस अप्लाई दिस नॉलेज जो हमने सीखा अभी तक। तो हमने कहा कि अगर हमको कोई बोलता व्हाट इज 10 factorial into 4 factorial upon 8 factorial,
तो हम 10 फैक्टोरियल को लिख सकते हैं ना, 10 इंटू 9 इंटू 8 फैक्टोरियल, और 4 फैक्टोरियल को लिख सकते हैं 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1, और नीचे डिवाइडेड बाय 8 फैक्टोरियल है। हमने इसको और एक्सपैंड इसलिए नहीं किया बिकॉज नीचे का 8 फैक्टोरियल ऊपर के 8 फैक्टोरियल के साथ कैंसिल हो जाएगा, और क्या बचेगा, यहां आएगा 10 9 जा 90 एंड 4 3 जा 12, 12 2 जा 24, 19 टू 24 वी गेट दैट दिस 10 फैक्टोरियल इंटू 8 डिवाइड इंटू 4 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 8 फैक्टोरियल का आंसर इज 2160। ठीक है, दैट्स द आंसर। नाउ व्हाट इज n फैक्टोरियल, व्हाट इज n फैक्टोरियल, n फैक्टोरियल एक ऐसा नंबर है जो बनेगा कैसे, स्टार्ट करेंगे किसके साथ, n फैक्टोरियल को हम स्टार्ट करेंगे n के साथ, फिर उसको मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, n से एक छोटा, n से एक छोटा कौन है, n माइनस वन, फिर उसको मल्टीप्लाई करेंगे n माइनस वन से एक छोटा, n माइनस वन से एक छोटा क्या होगा, n माइनस टू, फिर n माइनस थ्री, n माइनस फोर, टक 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 चलता रहेगा, और लास्ट में क्या आएगा, 3 इंटू 2 लास्ट में इंटू 1, और जब 1 आएगा तो बोलेंगे स्टॉप स्टॉप स्टॉप। सो n फैक्टोरियल इज n इंटू n माइनस 1 इंटू n माइनस 2 इंटू n माइनस 3 इंटू डैश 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 लास्ट में 3 इंटू 2 इंटू 1। ठीक है, n फैक्टोरियल समझ आया सबको, ओके। तो अगर आपको ये फैक्टोरियल नोटेशन समझ आ गया तो अब हम आगे बाइनोमियल थ्योरम पे आ जाते हैं। तो सबसे पहले लेट अस लुक एट व्हाट इज द बाइनोमियल थ्योरम। बाइनोमियल का मतलब दो पॉलिनोमियल्स, वन इज अ वन प्लस एक्स रेज द पावर ऑफ एन, वन इज अ कॉन्स्टेंट पॉलिनोमियल, दिस इज अ एक्स पॉलिनोमियल, लीनियर पॉलिनोमियल एक्स की पावर एन। 1 प्लस एक्स की पावर n का एक्सपेंशन क्या होता है, 1 प्लस एक्स स्क्वायर क्या होता है, 1 प्लस एक्स स्क्वायर क्या होता है, 1 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 2x, कितनी टर्म्स आई, 1 प्लस एक्स स्क्वायर 2 प्लस 2x, तीन टर्म्स। तो इसका मतलब a प्लस b का स्क्वायर में a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab, तीन टर्म्स आती है, a प्लस b के क्यूब में चार टर्म्स आती हैं, क्या क्या आती है, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस 3 ए स्क्वायर बी प्लस 3 ए बी स्क्वायर, चार टर्म्स आती हैं। तो इसका मतलब जब पावर 2 होती है तो टर्म्स 3 आती हैं, जब पावर 3 होती है तो टर्म्स 4 आती हैं, जब पावर n होगी तो टर्म्स कितनी आएंगी, n प्लस 1 टर्म्स आएंगी, राइट। ये n प्लस 1 टर्म्स हैं क्या, इनका एक्सपेंशन है 1 प्लस एक्स रेज द पावर ऑफ एन इज इक्वल टू 1 प्लस एन, ये जो पावर है एन, इंटू एक्स रेज द पावर ऑफ 1 अपॉन 1 फैक्टोरियल, पहले एक्सपेंशन देखते हैं फिर देखेंगे याद कैसे रहेगा, प्लस एन इंटू एन माइनस 1 एक्स स्क्वायर अपॉन 2 फैक्टोरियल प्लस n इंटू एन माइनस 1 इंटू एन माइनस 2 एक्स क्यूब अपॉन 3 फैक्टोरियल। अब मैंने फैक्टोरियल सिखाया था ना, तो अभी मेरे को फायदा मिल रहा है उसका, 3 फैक्टोरियल को, नहीं तो बताना पड़ता 3 फैक्टोरियल क्या है, अब तो आपको बात तो है, मालूम है 3 फैक्टोरियल क्या है। देखो याद रखना बड़ा आसान है, पहली टर्म तो 1 होती है, दूसरी टर्म n, एक ही है n, x रेस पावर ऑफ 1, एक्स रेस पावर 1 के नीचे कौन आता है, 1 फैक्टोरियल। अगली टर्म है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर नीचे कौन आता है, 2 फैक्टोरियल। एक्स क्यूब के नीचे कौन आता है, 3 फैक्टोरियल। ये पैटर्न समझ आ गया, जब एक्स पावर 1 है तो यहां पे एक ही टर्म है n, जब एक्स स्क्वायर है तो दो टर्म्स हैं n और एक n से कम n माइनस 1, जब एक्स क्यूब है 3 क्यूब है 3 है तो तीन टर्म्स आएंगी n इंटू n माइनस 1 इंटू n माइनस 2। अब आप सोचो इसके अगला टर्म क्या होगा, अगला टर्म होगा एक्स रेस पावर 4 डिवाइडेड बाय 4 फैक्टोरियल, और यहां पे कौन कौन सी टर्म्स, कितनी टर्म्स आएंगी, एक्स रेस पावर 4 में 4 आएंगी, कौन कौन सी, n, n माइनस 1, n माइनस 2 एंड n माइनस 3। ऐसे चलते रहेंगे तो टोटल कितनी टर्म्स के बाद रुकेंगे हम, n प्लस 1 टर्म्स के बाद रुकेंगे, राइट right? तो ये है, इस एक्सपेंशन को हम बोलते हैं बाइनोमियल थ्योरम।
इस बाइनोमियल थ्योरम का जो यूज है, पूरा का पूरा यूज इस पूरे इक्वेशन का, वो तो हमको मैथ के बाइनोमियल थ्योरम के चैप्टर में ज्यादा काम आएगा, बट फिजिक्स में हम इसका यूज करते हैं सिंप्लीफाइड रिजल्ट. द सिंप्लीफाइड रिजल्ट ऑफ बाइनोमियल थ्योरम क्या है, और सिंप्लीफाइड रिजल्ट पहली बात यूज कब होता है, तो हमने कहा सिंप्लीफाइड रिजल्ट यूज होता है जब ये जो x है ना, दिस इज मच मच स्मॉल, इज वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू 1. तो इसको हमने लिखा कैसे, x इज मच मच लेस देन 1. अगर x बहुत छोटा है 1 के कंपैरिजन में, फॉर एग्जांपल लेट अस से x इज इक्वल टू 0.1, 0.1 को लिख सकते हैं ना 1/10. सो व्हाट विल बी x स्क्वायर, x स्क्वायर विल बी 1/10 का स्क्वायर, दैट्स 1/100. That's 0.00101. What will be x cube? Is 1/10 का cube? That will be 0.001. अब आप देख सकते हैं, जब x छोटा होता है, तो x square x से भी छोटा होता है, और x cube जो है, उससे भी छोटा होता है. So, हमारा गाना क्या है? छोटू into छोटू is a पिच्चू. फिर से, छोटू एक छोटू सा नंबर मल्टीप्लाइड बाय छोटू सा नंबर इज अ पलाय छोटू नंबर, इज एक्सट्रीमली छोटू नंबर, इट्स कॉल्ड अ पिच्चू नंबर, वेरी स्मॉल. एंड पिच्चू इतना छोटा होता है कि हम उसको निग्लेक्ट कर सकते हैं. सो ऑल पिच्चूज कैन बी निग्लेक्टेड, है ना. मान लो कोई आपने, मान लो अपने किसी फ्रेंड को दे दिए 5 lakh rupees उधार, अब वो आपको वापस नहीं कर रहा. आप उसको बोलते हो भाई मेरे पैसे वापस करते, वो कहता हाँ हाँ कर दूंगा, लेकिन वो कर नहीं रहा है. फिर एक दिन आप उसको डांटते, बोलते हैं प्लीज रिटर्न माय मनी, तो ही सेज ठीक है वापस कर दूंगा, लेकिन मैं पूरे 5 lakh नहीं करूंगा वापस. बोले क्यों? नहीं करूंगा मैं वापस, 5 lakh rupees नहीं दूंगा. बोले कितने देगा? बोलता है मैं तुमको 4,99,900 rupees दूंगा. 100 rupees कम दे रहा है 5 lakh में से, तो आप लोगे कि नहीं लोगे? ले लोगे ना? बोलोगे छोड़ यार कोई बात नहीं, 100 rupees मैं सोचूंगा चाय पिला दी तेरे को, दे दे मेरे 4,99,900 दे दे, क्योंकि 100 rupees इज अ पिच्चू एज कंपेयर टू 5 lakh rupees. निग्लेक्ट कर दो उसको. ओके, नाउ दिस नॉलेज विल बी यूजफुल फॉर अस इन फिजिक्स. हाउ? See, we have learned that 1 plus x raised to the power of n, ये तो लंबा सा एक expansion होता है n plus 1 terms का. लेकिन अगर x is much much less than 1, तो इसका मतलब x square पिच्चू है, x cube पिच्चू है, x raised to the power 4 पिच्चू है, x raised to the power n तो पलाय पिच्चू है. तो हम ये सारी terms जो है हमारी x square से लेकर और आगे वाली, इन सब को हम निग्लेक्ट कर सकते हैं, इनको भूल जाओ. तो क्या बच गया आपके पास? आपके पास बचा सिर्फ ये 1 plus nx. तो 1 plus x raised to power n का क्या बचेगा? 1 factorial तो 1 ही होता है, तो x raised to power 1 भी 1 ही होता है, तो आपके पास बचेगा 1 plus nx. तो यही लिखा है हमने यहां पे, देखिए 1 plus x raised to power of n is approximately equal to 1 plus nx. Not exactly equal, but approximately equal. और इसको हम अच्छा मान सकते हैं. इसी तरह से अगर हमारे पास होता 1 plus x raised to power of minus n, 1 plus x raised to power of minus n would be given as, तो ये जो power है ना, power क्या है इसकी? Minus n. इस minus n को हम x के साथ multiply कर देंगे, तो plus into minus क्या आएगा? Minus. तो यह आएगा 1, फर्स्ट टर्म तो 1 ही है, माइनस एन एक्स. तो 1 plus x raised to power minus n इज इक्वल टू 1 minus nx. सिमिलरली 1 minus x raised to power of plus n, पावर को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये माइनस है ये पावर प्लस है, तो प्लस इंटू माइनस वो तो माइनस होता है, तो 1 minus nx. सिमिलरली 1 minus x raised to power of minus n, अब ये भी माइनस है ये भी माइनस है, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? प्लस. सो 1 minus x raised to power of minus n इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 1 plus nx. बट दिस सिंप्लीफिकेशन इज ओनली वैलिड इफ x इज मच मच लेस देन 1.
तो सबसे पहले ये चेक करना पड़ता है हमको, इज एक्स मच मच लेस देन वन, इफ येस देन दिस इज वैलिड, दीज फोर थिंग्स आर वैलिड. तो दीज फोर थिंग्स आर यूजफुल टू अस फॉर डूइंग फिजिक्स. व्हेन वी डू डिफरेंशिएशन यू विल फाइंड दिस नॉलेज इज गोइंग टू बी हेल्पफुल टू यू. बट सर कुछ तो बता दो इसको, अभी आज क्या करें हम इसके साथ. तो चलो एक एप्लीकेशन कराता हूँ मैथमेटिक्स वाली आपको मैं, राइट. जो मैथ्स वाले बच्चे हैं वो इसको जरूर देख लें, बायो वाले इसको छोड़ सकते हैं, ठीक है, बस ये याद रखें बायो वाले. बट मैथ्स वालों के लिए एक एप्लीकेशन सिखा देता हूँ ताकि लगे कुछ सीखा हमने, राइट. नाउ हियर सपोज समबडी आस्क्स यू व्हाट इज 998 रेज्ड द पावर ऑफ 2/3. 998 raised to the power of 2/3. आप बोलेंगे सर ये तो कैलकुलेटर चाहिए मेरे को. मैं बोलूंगा कैलकुलेटर तो अलाउड नहीं है, हाथ से करके दिखाओ मेरे को. तो नहीं, हाथ से तो करता मुश्किल है 998, वो भी 2/3, पावर 2/3, स्क्वायर रूट होता तो वो तो फिर भी आता है सर, हमको 1/2 करना होता तो, बट वो भी मुश्किल होता है हाथ से करना. तो क्या करें, हम बोलेंगे यूज बाइनोमियल थ्योरम. एंड कैसे करते हैं तो आओ देखते हैं. 998 को आप लिख सकते हो ना 1000 - 2, सही है. सो 1000 - 2 रेस द पावर ऑफ 2/3, कोई प्रॉब्लम, वेरी गुड. आओ चलते हैं. अब हम क्या करते हैं कि इस ब्रैकेट के अंदर हम अंदर की इक्वेशन को 1000 से मल्टीप्लाई करते हैं और 1000 से डिवाइड करते हैं. डिवाइड हमने अंदर ले गए, मल्टीप्लाई को बाहर रखा. ऐसा क्यों किया, 1000 ही क्यों सिलेक्ट किया, बिकॉज यहां पे भी 1000 है ना. मैं चाहता हूं पहली टर्म मेरी क्या बन जाए, 1. तो 1000 by 1000 1 हो जाएगा ना. तो दिस विल बिकम 1 - 2/1000 अराउंड ब्रैकेट्स, बाहर स्क्वायर ब्रैकेट्स है हमारे पास 2/3. अब मैं क्या करूंगा, इस 2/3 में तो दो टर्म्स हैं, एक ये क्या है, 1000 को क्या लिख सकते हो, कैन यू राइट 1000 एज 10 रेज द पावर ऑफ 3, है ना. 1000 को लिख सकते हैं ना 10 रेज पावर 3. 10 रेज पावर 3 की पावर क्या, 2/3 इनटू मल्टीप्लाइड बाय आई हैव 1 - 2/1000 की पावर 2/3. तो मैंने 2/3 को बाहर वाले जो स्क्वायर ब्रैकेट है ना इसको ओपन कर दिया, मैंने इसके साथ भी 2/3 किया और इसके साथ भी 2/3 किया. Now we all know, 9th क्लास में पढ़ा है आपने और 8th में भी पढ़ा है और शायद 7th में भी पढ़ा है, a raised to the power of m, raised to the power of n क्या होता है, a raised to the power of m multiplied by n. तो मैं क्या करता हूं, इसको यूज करता हूं 10 raised to the power 3 इंटू 2/3, 3 3, ये 3 इस 3 से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपके पास 10 raised to the power of 2. ठीक है, ये थ्योरम को मैं यहां पे यूज कर रहा हूं. तो ये क्या बचा मेरे पास, ये मेरा मैजिक पेन है, ये खुद ही भाग जाता है, ठीक है, इसका इंक भाग जाता है से भूत बन जाता है. सो 1 - 2/1000 रेस्ट द पावर ऑफ 2/3. अब आप देखो ये तो 1 है, वेरी गुड, और ये जो ये है 2/1000 वो इसका x है. और हम एक और बात देख सकते हैं दैट x जो है, x की वैल्यू जो है इज मच मच लेस देन 1, और क्योंकि ये मच मच लेस देन 1 है देयरफॉर आई कैन यूज बाइनोमियल थ्योरम ऑन द सेकेंड पार्ट. तो मैं सेकेंड वाले पार्ट के ऊपर, इसके ऊपर, इस स्क्वायर ब्रैकेट के ऊपर बाइनोमियल थ्योरम को लगा सकता हूं. और हमने अभी भी पढ़ा है ना 1 - x रेज द पावर ऑफ n क्या होता है, 1 - nx, सही है. अब आप देखो इसको हम, ये तो 10 raised to the power 2 हो गया 100, बाहर रखते हैं 1 - ये पावर आगे मल्टीप्लाई हो जाएगी इसके साथ. सो -2/3 इंटू 2/1000, राइट. नाउ लुक हियर, आई कैन राइट दिस एज 4/3000, फिर एलसीएम लूंगा तो 3000 ऊपर जाएगा, -4/3000, ये दो जीरो इन दो जीरो के साथ कैंसिल, क्या बचा हमारे पास, 3000 - 4 इज 2996 डिवाइडेड बाय 30. ओके, 3 से कर दूंगा डिवाइड तो 998.66 डिवाइड बाय 10 एंड दिस वुड बिकम
998 raised to the power of 2 by 3 will be equal to 99.866. So that's our answer, that 998 raised to the power of 2 by 3 is 99.866, right? तो मैंने आपको समझाया, आप एक बार फिर से देख सकते हो मैंने क्या किया, 998 को लिखा 1000 माइनस 2, फिर 1000 से डिवाइड, 1000 से मल्टीप्लाई, ताकि ये 1 माइनस x टाइल बन जाए, पावर्स का किया हमने, सेपरेट सेपरेट किया दोनों को, इस टर्म को और इस टर्म को, इस पावर के हिसाब से, इसके ऊपर भी लगाई पावर, इसके ऊपर भी लगाई पावर, तो आपने हमने समझाया आपको, पॉज करें वीडियो को और इसको आप प्लीज अपने कॉपी में नोट करें, ठीक है। और एक होमवर्क मैं देना चाहता हूं आपको, से 1007 रेस द पावर ऑफ माइनस 5/3, दैट्स माय क्वेश्चन, राइट। ये होमवर्क के लिए है, अगर आप बीच में अटक जाओ तो आप प्लीज मैं आपको उसका सोल्यूशन भी दे रहा हूं अभी अभी, लेकिन आप देखना नहीं सोल्यूशन जब तक आप अपना खुद पहले ट्राई करना, ओके? तो आप पॉज कर सकते हैं, मैं सॉल्यूशन करने जा रहा हूं जस्ट इसके बाद, ओके? सो स्टूडेंट्स, ये होमवर्क था ना आपका, 1007 रेस द पावर ऑफ माइनस 5/3, स्टेप वाइज दिखाता हूं मैं आपको। तो हम क्या करेंगे, 1007 को क्या लिखेंगे, 1000 प्लस 7 रेस द पावर ऑफ माइनस 5/3, फिर मैं क्या करता हूं, 1000 से मल्टीप्लाई, 1000 से डिवाइड, फिर क्या होगा, इस टर्म के अंदर 1000 बाय 1000 1 हो जाएगा, 1 प्लस 7 बाय 1000, 1000 को लिख सकता हूं 10 रेस पावर 3, स्क्वायर ब्रैकेट्स को ओपन करूंगा तो आएगा 10 रेस पावर 3 इंटू माइनस 5/3, 3 3 विल गेट कैंसल्ड, तो आपका बचेगा 10 रेस पावर माइनस 5, ये चीज बचेगी 10 रेस पावर माइनस 5, और इसके ऊपर हम बायनोमियल थ्योरम लगाएंगे, 1 प्लस x रेस्ट द पावर ऑफ माइनस n इज इक्वल टू 1 माइनस nx, अगर हम वो लगाएंगे इसको तो हम क्या पाएंगे, हमारे पास क्या आएगा, 10 रेस्ट पावर माइनस 5 इंटू 1 माइनस 7 5 जा 35 अपॉन 3000, आगे तो सिंपल मैथ हो गई, सॉल्व करेंगे इसको, सिंपलीफाई करेंगे और फास्ट लास्ट में हमारा आंसर आएगा 1007 रेस्ट द पावर ऑफ माइनस 5/3 इज इक्वल टू 9.8833 इंटू 10 रेस्ट द पावर ऑफ माइनस 6। अगर आपके पास साइंटिफिक कैलकुलेटर है उससे भी आप ट्राई करके देखना और आप देखेंगे कि उससे भी यही आंसर आएगा, राइट। तो बायनोमियल थ्योरम हमको एक बहुत आसान सा रास्ता देता है एक कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन को आसान करने के लिए, राइट। तो और भी कई क्वेश्चंस कर सकते हैं इफ यू आर इंटरेस्टेड, बट दैट्स इट एज फार एज द बायनोमियल थ्योरम इज कंसर्न। अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा तो आप ग्रुप में अपनी एक्सप्रेस कर सकते हैं फीलिंग्स, और साथ में यूट्यूब के ऊपर भी आप, यहाँ पे थम्स अप का निशान है ना यूट्यूब में, वहां पे इसको थम्स अप दे दो अगर आपको समझ आ रहा है, और आपको अपने चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि आपको जब भी कोई वीडियो अपलोड होगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन एडवांस में मिल जाएगा। सो दिस इज मिनीश गुलाटी वंस अगेन साइनिंग ऑफ टुडे ऑन बिहाफ ऑफ हैप्पी मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल एट उधमपुर। आई ब्रिंग टू यू फिजिक्स मेड सुपर डुपर इजी। सो Hopefully you did understand. We'll see you up in the next class with the next mathematical tool. Happy learning. Bye-bye.